हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स नोट 30 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से ना साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो इसके लिए सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का ना आपको ये चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, ठीक है। तो आपको ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ना, अगर मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है, ठीक है। और अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा के रखना है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, अगर इन तीनों में से कोई भी सेटिंग चालू रहेगी तो इससे आपके फोन में स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको ये सेटिंग्स को है ना बंद करके रखना है, ठीक है। जब इनको जरूरत हो तभी आपको इन्हें चालू रखना है, अदरवाइज इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी-कभार पता नहीं लग पाता है कि अपडेट आया हुआ है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो जाएंगे और स्पीकर बिल्कुल खराब हो जाएगा। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। अब सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना है क्या है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसके अंदर आपको ना नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।